हेलो गाइस, ये देखो इसका अंदर क्या है। घर के अंदर क्या है। ओहो हो, तुम तो चुप करके बैठा हो। निकलो निकलो, घर से निकलो, जल्दी से निकलो। ओ, ये तो छोटा वाला बिया है। देखो कितना भालुक है, छोटा वाला भालुक। ठीक है, तुम इधर रुको। इतना गुस्सा क्यों हो, बहुत उदास है। देखो देखो भालुक। ठीक है, ये तो जीसीबी है। इसको लेके जाता हूँ, देखता हूँ आगे कुछ मिलता है कि नहीं। इसको, ओ, ये तो पक्षी है। इसको इसको लेटा हुआ है, इसको तो उठाना पड़ेगा। धीरे धीरे उठा, वरना तो दर्द होगा। ठीक है। ओहो, ये उठ गया अभी। ठीक है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया जैसे भी। ठीक है, तुम इधर रुको और तुम इधर मुख करके रुको। ठीक है, बहुत बढ़िया जैसे भी। ठीक है। ओ, ये तो एरोप्लेन है। देखो देखो कितना बड़ा एरोप्लेन। देखो देखो, ये सब मिलेगा। जल्दी से लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। तुम लोग जल्दी से सब्सक्राइब करो। वाह, कैसे जा रहा है। ये तो पानी टैंकी है। देखो देखो, पानी टैंक। इसको भी लेके जाना पड़ेगा। वाटर टैंक देखो कैसे जा रहा है। देखो देखो, वाह वाह, ये रास्ता से जा रहा है। देखो, ओहो, ये तो छोटा वाला बिल्ली है। ये तो बहुत उदास है। क्या देख रहा हो तुम लोग, क्या देख रहा हो। ओ, इसको साउंड भी बहुत बढ़िया है। देखो देखो, इसको भी बहुत बढ़िया है, इसको भी बहुत बढ़िया है। ठीक है, तुम लोग तीन एक साथ रहना। ठीक है, इतना प्यारा है। देखो देखो देखो, ओ, एक घर में तो छोटा वाला डॉग्स है। देखो देखो, स्कूटी चला गया है। इसको चला के देखो। आगे ध्यान से चलाना। आगे पक्षी है, इसको गिरना मत। ठीक है ठीक है, फिर से इधर चलो तुम। ठीक है, इसको चला के देखो। ओ, ये तो चल रहा है धीरे धीरे। वाह, कैसे चल रहा है, देखो देखो। ठीक है, तुम अभी उधर रुको, स्नैक के पास रुको। ठीक है। ओहो, स्नैक तो बहुत, अभी क्या कर रहा है। रुको रुको रुको, स्नैक तो बहुत गुस्सा आ रहा है। देखो देखो देखो, कैसे गुस्सा कर रहा है। वाह, ओ नो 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 नो, ये तो डक्स को पकड़ लेगा अभी। क्या करो क्या करो क्या करो। ओहो हो, ये तो अच्छा बात नहीं है। ओ स्नैक, तुम अच्छा नहीं हो, तुम तो बहुत गंदा हो। इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो, जल्दी से छोड़ दो। ओहो, ये तो नहीं सर, छोड़ने के नहीं नाम नाम लेता है। देखे, ठीक है ठीक है, इसको छोड़ दो जल्दी से। ठीक है, अभी तो तुमको तुमको छोड़ना पड़ेगा। अभी क्या करूँ, अभी क्या करूँ, जल्दी से। ओ, ये तो मैं हथियार लेके आया। देखो देखो, इसको मार दिया। इसको भी इसका इधर से हटाना पड़ेगा। देखो देखो, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, वरना स्नैक किंग कोबरा ने तुमको पकड़ लेगा। ठीक है, तुम आधे इधर इधर रुको। ठीक है, उसके पास मत जाओ। ठीक है। वाह, ये क्या है। ये तो निंजा है, ऊपर सोया हुआ है। देखो देखो, ये क्या है, ये छोटा वाला निंजा है। तुम इधर क्या कर रहे हो। तुम तो, हो, इसको लाइट भी चल रहा है। देखो गाइस, कैसे लाइट चल रहा है। ठीक है, तुम नीचे उतरो। ठीक है, अभी उतरे तुम्हारा घर में चला जाओ। ठीक है, अभी तुम डक्स को सिक्योरिटी करो। ठीक है। ओ, ये तो छोटा वाला डक्स है और बेबी डक्स। हो, ये तो डब्बे वाला एलिफेंट है। देखो कैसे बजा रहा है डमरू वाला एलिफेंट। वाह, कितना अच्छा से जा रहा है, कितना बढ़िया से जा दे रहा। ओहो, ब्लेटेन भी चलाना पड़ेगा। अभी देखना पड़ेगा कैसे चल रहा है। ओ, बहुत स्पीड जा रहा है। ओ नो, ये तो लटक गया। ठीक है, ये तो फंस गया। ठीक है, इसको छोड़ा देता हूँ। ठीक है। ओहो, ये तो डमरू वाला खेल है। देखो कितना प्यारा ऊपर उठ के बजा रहा है। देखो देखो कैसे डमरू बजा रहा है। वाह, कैसे बुलू बजा, कितना प्यारा है, कितना कितना सुंदर है। देखो देखो कितना स्पीड जा रहा है। ठीक है, तुम लोग बजाते रहो। वाह, कैसे जा रहा है, देखो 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 देखो, कितना स्पीड घूम रहा है। ठीक है, अभी तुम रुक जाओ। ठीक है, देखता हूँ आगे कुछ मिलेगा क्या। ओहो, ये तो रुकने के नाम नहीं लेता है। देखता हूँ कैसे क्या करता है। ओ, ये तो छोटा वाला बेबी है। देखो देखो, इधर गिरा हुआ है। तुम, ओ, इसको चक्की भी इधर है। देखे देखे, ये तो गिर गया। कैसे गिर गया, इसको तो हेल्प करना पड़ेगा। ठीक है, तुम इधर आ जाओ और तुम भी तुम्हारा जगह पे जाओ। जल्दी से जाओ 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 जाओ, जल्दी से जाओ। हाँ, ठीक है, इधर रुको अभी। ठीक है, अभी गिरना मत। अभी तुम ट्रेन को देखो, बुलेट ट्रेन को देखो। ठीक है, इधर देखते रहो। ठीक है, अभी इधर तुम देखते रहो। ठीक है, अभी जाना मत। वाह, बहुत बढ़िया है। ठीक है। ओहो हो, अभी ट्रेन को लेना पड़ेगा, इस लोगों को लेना पड़ेगा। जल्दी से इसको उठाओ और डंपर को बुलाओ। डंपर को बुलाना पड़ेगा अभी। ओ, डंपर आ गया। धीरे धीरे, कितना बढ़िया डंपर आ गया। देखो कितना बड़ा डंपर। ठीक है, इसको उठा दो। इसको भी उठा देता हूँ। ठीक है,
तुम भी उठ जाओ, तुम भी उठ जाओ। वाह कैसे बढ़िया से उठ रहा है। ठीक है, अभी तुम इसको लेके जाओ, चला जाओ जल्दी से, चला जाओ, देखता हूँ कैसे। ठीक है, तुम भी आ जाओ इधर। ठीक है। ओ ये क्या है? ये तो बकेट है, जेसीबी का बकेट। ये कहाँ से आ गया? ये तो खुला हुआ बकेट है। देखता हूँ कि ये तो, इसको तो प्लान करना पड़ेगा। देखता हूँ इसको कैसे कटो। ओहो, इधर कैसे खुदाई करता है, देखता हूँ कैसे खुदाई करता है। ओ ओ नो, ये क्या है? ये तो कुछ निकाला है। देखता हूँ, रुको रुको रुको। वाह कैसा क्या निकल रहा है इसको अंदर? क्या हो सकता है? तुम लोग जल्दी से कमेंट करो। वाह कैसा क्या हो सकता है? क्या होगा? ये क्या होगा? ओहो, ये तो छोटा वाला स्कूटी है। वाह कितना प्यारा स्कूटी। जल्दी से तुम लोग सब्सक्राइब करो चैनल को, जल्दी से सब्सक्राइब करो, जल्दी से सब्सक्राइब करो तुम लोग। वाह गाइस कितना बढ़िया स्कूटी है। ठीक है, इसको गाड़ी में उठा देता हूँ। ठीक है, लेके जाएंगे, इसको धोना पड़ेगा। ठीक है, और कुछ मिलेगा क्या? देखता हूँ, रुको रुको रुको, बाकेट से खुदाई करता हूँ। ओह ये तो पिंक कलर का कुछ निकल रहा है। देखो कितना अच्छा निकल रहा है। देखो देखो वाह, इसको धीरे धीरे खुदाई करना पड़ेगा। वाह क्या निकल रहा है, क्या निकल रहा है इसका अंदर? क्या क्या है इसका अंदर? देखता हूँ, रुको रुको रुको। ओहो, ये तो कुछ चक्का निकल के आ रहा है। देखो देखो, एक चक्का ओ ये भी स्कूटी है, पिंक कलर की स्कूटी। कितना बढ़िया स्कूटी। देखो देखो वाह गाइस, जल्दी से सब्सक्राइब करो चैनल को। वाह कैसे चक्का घूम रहा है। देखो देखो, तीन चक्का है। इसको तो चलाना पड़ेगा बाद में सफाई करके। ठीक है, अभी इसको भी उठा के देता हूँ। गाड़ी में उठा दो, जल्दी से उठा दो। ठीक है, अभी चला के देखता हूँ, बाद में उठा दो। ठीक है, अभी उठ गया। और भी कुछ है क्या? देखता हूँ, इसको खुदाई करके तुम आगे चला जाओ। और क्या है, और क्या है देखता हूँ इसका अंदर। धीरे धीरे खुदाई करो वरना कुछ आएगा, टूट जाएगा। ठीक है, रुको रुको। ओ इधर भी कुछ है। देखो देखो, येलो कलर कुछ निकल रहा है। देखता हूँ क्या है। रुको रुको। वाह क्या निकल रहा है? देखता हूँ कैसे क्या निकल रहा है। रुको रुको रुको। ओहो, रुको रुको रुको। क्या है? ओ ये तो बाइक है। देखो सुपर बाइक, कितना बढ़िया सुपर बाइक है। देखो देखो, इसको घुमा के पड़े वो बम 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 बम, इसको चला के देखना पड़ेगा। बहुत बढ़िया है। ठीक है, तुमको भी उठा देता हो। और कुछ है क्या? देखता हूँ कुछ है क्या, कुछ है। रुको रुको, खुदाई करो, अभी धीरे धीरे खुदाई करो। ओ इधर भी कुछ येलो कलर निकल रहा है। देखो देखो कितना बढ़िया येलो कलर निकल रहा है। वाह ये चक्का भी निकल रहा है। देखो देखो, और ब्लैक कलर भी है। ओ ये तो ई रिक्शा है। देखो कितना प्यारा ई रिक्शा, छोटा वाला ई रिक्शा। वाह ये तो बहुत गंदा हो गया। देखो देखो, इसको तो धोना पड़ेगा। वाह कितना गंदा हो गया। इसको भी उठा के लेता हूँ इसको धोने के लिए। ठीक है, इसको गाड़ी में उठा दो। ठीक है, अभी गाड़ी लोड हो गया, चला जाओ बुम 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 बुम। वाह ओ अभी तो इसको प्लान करना पड़ेगा वरना फिर से कोई गड्ढे में गिर जाएगा। ठीक है, ठीक है, जेसीबी जल्दी से इसको प्लान करो, जल्दी से प्लान करो, रास्ता बना दो जल्दी से। थैंक यू जेसीबी, बहुत बढ़िया कर रहा हो तुम। बढ़िया बढ़िया, थैंक यू। वाह कैसे काम कर रहा है, देखो कितना ज़बरदस्त जेसीबी है। और तुम लोग जल्दी से लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। वाह कैसे जा रहा है, देखो देखो देखो, इतना बढ़िया। अभी रास्ता क्लियर हो गया। ठीक है, अभी तुम आगे चला जाओ। ठीक है, ठीक है। वाह कैसे काम कर रहा है देखो जेसीबी। ठीक है, तुम अभी तुम्हारा जगह पे जाओ जल्दी से। ये क्या है? ये तो पैरोट है, कितना प्यारा पैरोट। देखो देखो, वाह क्या कर रहा है तुम इधर तुम्हारे घर में। ठीक है, तुम भी आगे निकाल, अभी तो गड्ढा नहीं है, तुम भी आगे निकाल सकते हो, तुम इधर खेल सकते हो। अभी तो इधर प्लेन हो गया। ठीक है। ओ ये क्या है? ये तो मिट्टी का घर है। देखो ये तो हॉर्स है। ओहो इसका रहना नहीं, तुम हॉर्स को ऊपर बैठो। ठीक है, कहाँ जाना तो हॉर्स से जाना। ठीक है, ये फॉक्स है। ओ और बैटमैन जल्दी से आ जाओ, इसको भी ऊपर उठो, तुम सवारी करो। ठीक है, चला जाओ अभी तुम। ठीक है, तुम लोगों को सवारी मिल गया। ठीक है, ओ कितना बढ़िया कार है। देखो देखो कंटेनर है, इसको भी चला के देखना पड़ेगा कैसे चलता है। देखता हूँ, फिर देखो देखो देखो। ओहो कितना बढ़िया कंटेनर है। ओ बहुत दूर चला गया। देखो देखो कितना बढ़िया। इसका अंदर क्या है, इसको भी देखता हूँ क्या है। देखता हूँ इसका अंदर। ओ ये तो मोटू है, लेकिन पतलू का आ गया मोटू। ओहो हो, इसका अंदर क्या लिखा है, की लिखा हुआ है? ओ नो कितना एक्सिट घूम रहा है। देखो देखो, इससे लाइट भी जल रहा है।
वाह बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ओहो हो अभी रुक गया। ठीक है, थैंक यू मोटू, तुमने बहुत घूम लिया। ठीक है, और क्या है देखता हूँ क्या है। रुको रुको, ओ ये तो डोरेमोन है। इसको भी घुमा के देखता हूँ कैसे घूमता है। वाह कैसे घूमता है, वाह कितना बढ़िया से घूम रहा है, देखो देखो। वाह कितना बढ़िया से घूम रहा है, कितना अच्छा लाइट दे रहा है, देखो। वाह कैसे घूम रहा है, देखो देखो देखो। ओहो बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया है। वाह थैंक यू डोरेमोन, तुम भी बहुत घूम लिया। आगे क्या है देखता हूँ, इसके अंदर कुछ है, कुछ है। ओ ये तो लाइटिंग कार है, देखो देखो, इसको भी ऑन करता हूँ, देखो। ओह कितना प्यार से लाइट चल रहा है। धीरे धीरे आ जाओ, धीरे धीरे आ जाओ। और ओ देखो कैसे घूम रहा है, देखो देखो गाइस कैसे घूम रहा है, देखो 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 कैसे घूम रहा है, देखो देखो। वाह कितना अच्छा से घूम रहा है, देखो। और तुम लोग जल्दी से सब्सक्राइब करो। इसके अंदर भी कुछ है क्या, इसको अंदर भी निकलता हो, धीरे धीरे निकालो, धीरे धीरे निकालो। ओ ये तो फ्लाइंग कार है, इसको भी चलाना पड़ेगा। अभी देखता हूँ कैसे चलता है। वाह कैसे चल रहा है गाइस, देखो। ओहो देखते हो इसको अंदर कुछ है क्या, देखता हूँ। रुको रुको जल्दी से हट जाओ तुम। ओ ये तो एलिफेंट निकल के आया, देखो बहुत बढ़िया है। देखे इसको भी ऑन करता हूँ कैसे चलता है, देखो देखो। ओ बहुत स्पीड जा रहा है, देखो। वाह वाह तुम इधर मत चलो, तुम इधर मत जाओ, इधर आ जाओ। ठीक है ठीक है। ओहो इसके अंदर भी कुछ है, देखता हूँ कुछ है। रुको रुको रुको, ठीक है। ओ इसके अंदर भी कुछ है, देखो देखो, ये तो बेबी है, छोटा वाला बेबी। ठीक है तुम निकालो, जल्दी से निकलो निकलो निकलो। ओहो निकाल रहा है, हाँ भी निकल रहा है। इसको भी ऑन करता हूँ। ओ नो इसको मुंह में क्या है, इसको मुंह में तो लाइट है और धूपदानी भी है। ओहो इसको टूपी भी खुल गया। ठीक है तुम इधर रुको, और तुम लोग जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो। इसको अंदर क्या है देखता हूँ, इसके अंदर कुछ है नहीं। ठीक है ये तो कुछ नहीं, कितना बढ़िया से चल रहा है, देखो कितना प्यारा से चल रहा है। वाह कैसे घूम रहा है, देखो देखो देखो। ओहो बहुत बढ़िया है। ओ एलिफेंट तुम इस कोने में क्या कर रहे हो, आ जाओ आ जाओ। ओ ये तो डायनासोर मिल गया, देखो इसको भी रेस रेस लगाता हो, देखो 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 कैसे रेस लगाता हो, कैसे तीन तीन एक साथ जा रहा है, देखो कितना प्यारा से जा रहा है। वाह जल्दी से तुम लोग चैनल को सब्सक्राइब करो, जल्दी से सब्सक्राइब करो। ये तो एलिफेंट में तो आगे निकल गया। ठीक है तुम एक साथ रहो, तुम लोग एक साथ रहो, एक साथ ज़्यादा। ओहो ये तो बेबी को पीछे नहीं छोड़ रहा है। रुको रुको रुको, बेबी के पीछे मत जाओ, भागो, बेबी के पीछे मत भागो। और तुम लोग जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो। ऐसा वीडियो देखने के लिए जल्दी से लाइक करो और सब्सक्राइब करो। आज के लिए बाय बाय टाटा, थैंक यू वीडियो देखने के लिए।